हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। जो ये नोटिफिकेशन है वो HPSSC हमीरपुर की तरफ से है। इसमें JOA IT पोस्ट कोड 903 जिसके जो टाइपिंग टेस्ट हैं वो 5 से 7 मई के बीच हुए थे। आज कमीशन ने उनका टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया है। इसमें टोटल 82 पोस्ट थी, जिसमें जर्नल अनरिजर्व्ड की 36 और ई जर्नल EWS की 10, जर्नल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 2 और OBC अनरिजर्व्ड की 14 और OBC PPL की 1, SC अनरिजर्व्ड की 12, SC PPL की 3, SC वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 1 और ST अनरिजर्व्ड की 3 पोस्टें थी। इसमें जो है टोटल 695 कैंडिडेट्स जो हैं वो क्वालिफाई किया है जिन्होंने टाइपिंग स्किल टेस्ट, और उसमें से 272 कैंडिडेट्स को इवैल्यूएशन प्रोसेस के लिए जो है वो शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। और इसका जो 15 मार्क्स का इवैल्यूएशन प्रोसेस है वो 12 से 14 सितंबर के बीच होगा। तो अगर आपने भी टाइपिंग स्किल टेस्ट दिया था पोस्ट कोड 903 का JOA IT का, तो आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। थैंक यू।